नमस्कार। केजे टिप्स एंड नुस्खे में आपका स्वागत है। आज का विषय है नज़ला जुकाम। इससे पहले भी मैं नज़ला जुकाम का वीडियो डाल चुका हूं। आशा करता हूं जो वीडियो आप देखे होंगे। लेकिन आज जो दवा बता रहा हूं ये दवा नहीं, चमत्कार है। दिन में सिर्फ 3 बार लेना है, इसी से आपकी बीमारी चली जाएगी। आप इसको आजमाइए और इससे लाभ उठाइए। पहले ही बता चुका हूँ यह दवा नहीं, चमत्कार है। आवश्यकता के मुताबिक बाजार से सुहागा को लेके आइए और इसको खील करें। खील बनाना, इसको तवे पे डाल के इसको गर्म कीजिए। ये पिघल के पानी हो जाएगा, बाद में बतासे की तरह ये फूल जाएगा और उसको बारीक पीस लीजिए और उसको रख लें। अगर आप ये इतना नहीं कर सकते हैं तो आयुर्वेदिक दुकान में बोरेक्स भस्मा करके मिलेगा या बोरेक्स पाउडर मिलेगा, वो बाज़ार से खरीद के लाइए और उससे 2 से 4 रत्ती मीन्स 1 चुटकी चाय या गर्म पानी के साथ दिन में 3 बार उपयोग करें। पहले दिन में ही नज़ला जुकाम आपका चला जाएगा। ये गारंटेड मेडिसिन है। आप यूज कीजिए और 1 दिन में नज़ला जुकाम को भगा दीजिए। दिस इज नॉट ए मेडिसिन, इट इज ए मिराकल। अकॉर्डिंग टू द नीड, टेक द सुहागा भस्मा फ्रॉम आयुर्वेदिक शॉप and grind it and keep it. Use tea or hot water thrice a day for 2 to 4 ratti means 1 pinch. In this first day itself the cold will go away. This is tested medicine. Within 1 day your cough cold will go. Use it and take the benefit. Now I am telling second रेसिपी या दूसरा नुस्खा। इसके लिए आपको सौंफ 15 ग्राम, लौंग 7 दाने, दोनों को लेकर 1 लीटर पानी में उबालें और जब पानी चौथाई रह जाए तो उसमें 15 ग्राम मिश्री या 15 ग्राम चीनी मिलाकर चाय की तरह पी जाए। आपका नज़ला जुकाम 2 दिन में चला जाएगा। ये नुस्खा भी बहुत अच्छा है, लेकिन इसके लिए थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा आपको। और बना के इसको पीजिए, उससे 1 दिन में, इससे 2 दिन में जाएगा। बॉयल 15 ग्राम ऑफ फेनल सीड एंड 7 क्लोव सीड इन 1 लीटर ऑफ वाटर एंड व्हेन द वाटर रिमेन 1/4 ऐड 15 ग्राम शुगर कैंडी और 15 ग्राम शुगर एंड ड्रिंक इट लाइक ए टी। योर कोल्ड विल गो अवे इन 2 days. This both medicine is tested medicine. You can use this in your home and remove your cold from you. आपने इस चैनल पे आया, समय दिया, उसके लिए थैंक यू वेरी मच। और अगर ये विषय आपको पसंद है तो इसको लाइक कीजिए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए और प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।